स्मार्टफोन स्पीकर्स रिपेयर टिप्स। फ़ोन जब नया आता है तो उसका स्पीकर भी एकदम चकाचक रहता है, लेकिन कुछ महीनों बाद उसका साउंड कम होने लगता है। कुछ लोगों को लगता है अरे पानी गिर गया होगा, अरे डस्ट चला गया होगा। नहीं, आप गलत हैं। पानी से भी फ़ोन जल्दी ख़राब हो जाते हैं। धूल मिट्टी से फ़ोन के स्पीकर्स जल्दी ख़राब हो जाते हैं। फिर अपने फेवरेट सॉन्ग्स मूवी देखने का मज़ा किरकिरा हो जाता है। चलिए जानते हैं कुछ ट्रिक्स जिसके बाद आपके फ़ोन का स्पीकर एकदम चकाचक हो जाएगा और ये काम आपको घर बैठे ही करना है। सफाई से पहले इन बातों का दे ध्यान। कोई भी सफाई का तरीका अपनाने से पहले अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर दें। स्पीकर ग्रिल पर सीधे किसी भी तरह का लिक्विड, पानी, थिनर, अल्कोहल डालने से बचें। इससे फ़ोन के अंदरूनी पार्ट्स ख़राब हो सकते हैं। नुकीली चीज़ों, पिन, सुई का इस्तेमाल स्पीकर ग्रिल से करने से बचें। इससे स्पीकर का पर्दा फट जाता है। स्पीकर साफ़ करने के सुरक्षित तरीके: सॉफ्ट ब्रिसल वाला ब्रश यूज़ करें। एक साफ और सूखा मुलायम ब्रिसल वाला टूथब्रश या कोई छोटा पेंट ब्रश लें। इससे स्पीकर ग्रिल पर हल्के हाथों से ब्रश करें। ब्रश के रेशे गीले में फंसी धूल और गंदगी को बाहर निकालने में मदद करेंगे। ध्यान रखें कि ब्रश बिल्कुल सूखा हो। कंप्रेस्ड एयर: इलेक्ट्रॉनिक्स साफ करने के लिए कंप्रेस्ड एयर कैन एक बेहतरीन टूल है। इसे स्पीकर ग्रिल से थोड़ी दूर पर रखकर छोटे छोटे बर्स्ट में हवा स्प्रे करें। इससे अंदर फंसी धूल बाहर निकल जाएगी। कैन को बहुत पास से ना ले आकर के सीधा इस्तेमाल करें। क्लीनिंग पुट्टी या स्लाइम: बाज़ार में खास इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए डिज़ाइन की गई क्लीनिक पुट्टी या स्लाइम मिलती है। इसे स्पीकर ग्रिल पर हल्के से दबाएं और फिर उठा लें। यह चिपचिपा पदार्थ धूल और गंदगी को अपने साथ चिपका के बाहर निकाल देता है। ईयर क्लीनिंग बड्स: आप सूखे ईयरबड्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसे स्पीकर ग्रिल पर बहुत हल्के हाथों से घुमाएं। ध्यान रहे कि रुई का रेशा अंदर ना फंस जाए और ज़्यादा दबाव ना डालें। गीले बड्स का इस्तेमाल ना करें। थिनर का प्रयोग अत्यधिक सावधानी के साथ करें। अगर ऊपर दिए गए तरीकों से बात ना बने और आप यह तरीका आजमाना चाहते हैं तो बहुत सावधानी बरतें। एक ईयरबड या रुई के फाहे पर सिर्फ एक बूंद थिनर लगाएं, इतना कम कि वो टपके नहीं। अब इस हल्के नम बड से स्पीकर ग्रिल को बाहर से अत्यंत हल्के हाथ से साफ करें। सुनिश्चित करें कि कोई भी तरल पदार्थ स्पीकर के अंदर ना जाए। यह तरीका रिस्की हो सकता है, इसलिए इसे अंतिम उपाय के तौर पर ही अपनी जिम्मेदारी पर ही आजमाएं। स्पेशलाइज्ड क्लीनिक किट्स: बाज़ार में स्मार्टफोन्स और इलेक्ट्रॉनिक्स की सफाई के लिए खास किट्स उपलब्ध हैं, जैसे कि आपने प्रोट्रॉनिक्स 8-in-1 का जिक्र किया। इसमें अक्सर ब्रश, एयर ब्लोअर, माइक्रोफाइबर क्लॉथ और अन्य सुरक्षित टूल्स होते हैं जो स्पीकर पार्ट्स, कैमरा, लेंस आदि साफ करने में मदद करते हैं। अगर आवाज़ फिर भी ठीक ना हो, अगर इन तरीकों को आजमाने के बाद भी आपके फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ ठीक नहीं होती है तो हो सकता है कि कोई हार्डवेयर समस्या हो। ऐसे में बेहतर होगा कि आप किसी प्रोफेशनल मोबाइल रिपेयर शॉप या ऑथराइज सर्विस सेंटर पर फ़ोन दिखाएं। इस आसान टिप्स को अपनाकर आप अपने स्मार्टफोन को स्पीकर को साफ़ कर सकते हैं और बेहतरीन साउंड क्वालिटी का आनंद ले सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।